हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल मम्मीज़ एंड मी। आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं होममेड विक्स वेपोरब। क्योंकि फ्रेंड्स सर्दियाँ स्टार्ट हो गई है और सर्दियों में जो मोस्टली सबसे कॉमन जो प्रॉब्लम बेबी को होता है वो होता है कोल्ड एंड कफ का। बच्चों को बहुत जल्दी से सर्दी हो जाती है, खांसी हो जाती है, कफ हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा इरिटेट रहते हैं, स्लीपलेस हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ हो जाते हैं, ना खाते हैं ना सोते हैं। इस टाइम हम बच्चों को उसके लिए हम लोग विक्स यूज़ करते हैं। विक्स जो कि बहुत ही इजीली अवेलेबल है मार्केट में। और बेबी विक्स भी अब आता है, बेबी विक्स भी अलग से मिलता है अब मार्केट में। लेकिन तो अपने बेबी के लिए घर ही पे विक्स बनाती हूँ, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस रेमेडी को और भी मम्मीज़ के साथ शेयर करूँ, ताकि सभी मम्मीज़ अपने बच्चे के लिए घर पे विक्स लगाना स्टार्ट कर दें। क्योंकि विक्स सभी मम्मीज़ अपने बेबी को ज़रूर लगाती है। और जब हम बेबी को विक्स लगाते हैं तो वो उसकी इतनी स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है, जिसकी वजह से बच्चे को इरिटेट भी हो सकता है। तो आप भी अपने बच्चे के लिए घर ही पे विक्स बनाइए। यहाँ विक्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे घी का यूज़ किया है। मैंने 4 to 5 स्पून यहाँ पे गाय का घी लिया है। आप चाहे तो बफेलो का भी घी यूज़ कर सकते हो। मैंने काऊ का घी यहाँ लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे कपूर लिया है 10 to 12। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे जो कपूर के टुकड़े हैं वो ले लिए हैं। यहाँ मैंने मधुरवासी का कपूर यूज़ किया है। आप चाहे तो जो भी आपको यूज़ करना है वो कर सकते हो। और मैंने एक कंटेनर ले लिया है एयर टाइट, जिसमें कि जब ये विक्स मेरा बन जाएगा तो मैं उसमें रख दूँगी। सो हम विक्स बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हमने गैस पे एक पैन रख लिया है। छोटा सा पैन मैंने यहाँ यूज़ किया है। मैं इसे थोड़ा गर्म होने दूँगी और जैसे ये गर्म हो जाए मैं इसमें घी डाल दूँगी। 4 to 5 स्पून हमने यहाँ गाय का घी यूज़ किया है। पैन गर्म हो चुका है तो हम सबसे पहले इसमें घी डाल देंगे। जैसे कि फ्रेंड्स देख रहे हैं हमारा घी गर्म हो चुका है। तो जो यहाँ पे हमने 10 to 12 छोटे छोटे पीसेस में जो कपूर लिया है वो इसमें मिला लेंगे। आप देख रहे हैं घी गर्म हो चुका है तो मैंने इसे इसमें डाल दिया और मैं कपूर को स्पून की हेल्प से अच्छी तरह मिला लूँगी, ताकि वो पूरी तरह से घी में मेल्ट हो जाए, अच्छे से मिल जाए। तब तक आपको इसमें मिलाना है। जैसे कि फ्रेंड आप देख रहे हो हमारा कपूर घी में अच्छी तरह से मिल चुका है और इससे धुआं भी निकलना शुरू हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हो। और इसमें बहुत अच्छी कपूर की फ्रेगनेंस भी आना स्टार्ट हो चुकी है। सो देख रहे हो फ्रेंड हमारा घी बन चुका है। सो मैंने गैस को बंद कर दिया है। इसमें बहुत अच्छी फ्रेगनेंस भी आ रही है कपूर की। अब जैसे ये ठंडा हो जाएगा, जो हमने ये कंटेनर यूज़ किया था, मैं इसे इसमें निकाल लूँगी। देख रहे हो हमारा विक्स बिल्कुल तैयार है और ये अच्छी तरह ठंडा हो चुका है। सो जो है हमने कंटेनर यूज़ किया था हम इसे इसमें निकाल लेंगे। मैंने इसे इस कंटेनर में निकाल लिया है। अब फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि आपको जब ये बेबी को लगाना है तो आपको इसे गर्म करना है फिर अप्लाई करना है, ऐसे बिल्कुल नहीं करना है। ये थोड़ी देर में पूरी तरह विक्स की तरह जम जाता है। जैसे विक्स हमारा रहता है, जिसे हम सिर्फ जो भी कंटेनर रहता है उसे ओपन करते हैं और ऐसे लेके बेबी को लगा देते हैं। इसको भी आपको इसी तरह लगाना है, क्योंकि पूरी तरह जम जाएगा। कुछ देर बाद कुछ घंटों में ये अच्छे से जम जाता है। जब भी आपके बेबी को आपको विक्स अप्लाई करना हो तब आप इसे फिंगर से निकाल सकते हो और बेबी के नोज पे, बेबी के नेक पे, बेबी के चेस्ट पे, बेबी के बैक पे, बेबी के सोल ऑफ फीट पे भी आप लगा सकते हो। जैसे हम विक्स को यूज़ करते हैं इसी तरह आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि हम घर में अपने सामने बना रहे हैं। इसमें घी का यूज़ कर रहे हैं, इसमें कपूर का यूज़ कर रहे हैं। मोस्टली जो विक्स हम बाहर से लाते हैं उसमें भी कपूर रहता ही है और घी के तो बेनिफिट्स आपको पता ही है। सो ये विक्स अपने बेबीज़ के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि जब भी आपके बेबी को कोल्ड कफ की कंप्लेन हो तो आप उसको लगा सकते हो और उससे बहुत रिलीफ भी फील होगा। हम हमारे बेबी के लिए यही ट्राई करते हैं, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए मम्मी और मम्मीज़। सब मम्मीज़ को मैं यही कहना चाहूँगी कि आप भी अपने बेबी के लिए इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और ये घर पे विक ज़रूर बनाइए और अपने बेबी को ज़रूर अप्लाई कीजिए। और इसी के साथ ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपको पूरे विंटर में। हम तो हमारे अहान को यही लगाते हैं, तो आप भी अपने बेबी को ज़रूर लगाइए। और इसी के साथ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि आप ही की तरह दूसरी मम्मीज़ भी ये विक्स अपने बेबीज़ के लिए बना सके। और इसी के साथ अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।